Very good morning to all of you. So let's continue with the MCQs. So I think we have done up to eighth one, no? Chaliye. Let us start with ninth MCQ. A card is drawn from a pack of 52 cards. What is the probability that drawn card is? What is the probability that drawn card is red face card? हो गया था ये? चलो, red face card we have discussed. There are total 12 face cards, so 6 are red and accordingly 6 over 52 will give you 3 over 26. A option is correct. Next. Leap year वाला भी हो गया था मुझे लगता है. X square less than 2 वाला हो गया था. X square less than 2. चलिए question number 12 देखो. We have done till 11th question. Question number 12. Let us see. A number X is selected from the numbers 1, 2, 3 and number Y is selected from the number 1, 4, 9. X को 1, 2, 3 के ग्रुप में से सिलेक्ट किया जा रहा है and Y को 1, 4, 9 के ग्रुप में से. X is selected from 1, 2, 3 के ग्रुप में से and Y is selected from 1, 4, 9. Probability that XY is less than 9. So first of all, let me write down the options. B is 4 by 9, C is 5 by 9 and D is 7 by 9. तो अब जो हमारा इवेंट है वो X या Y दोनों में से कोई नहीं है. Our event is product of XY. तो हम सबसे पहले XY बनाएंगे. वैसे ही जैसे हम you can say coin का sample space लिखते थे. Same way. 1 को उठाया, X and Y के बीच में multiply का sign है. X and Y के बीच में कौन सा साइन है? Multiply का. X, Y. तो इसका मतलब ये हुआ, हमें प्रोडक्ट निकालनी है. 1 into 1, 1. 1 into 4, 4. 1 into 9, 9. 1 को उठाया, सबके साथ multiply कर दिया. X, Y event we are forming. Right? Then 2 को उठाया, 2 1s are 2, 2 4s are 8, 2 9s are 18. Right? Then we are picking up 3. This 3 will get multiply with the, by all the numbers. 8th C, bache, why are you attending 10th B's lecture? Your 5th period is of maths, not the 2nd one. So please. So this is 2, 8, 18. And now 3, it will multiply it with all the numbers. You will be having 3 1s are 3, 3 4s are 12 and 3 9s are 27. This becomes the sample space for XY. So hamara question tha, that find the probability of drawing XY to be less than 9. Hame find karna hai less than 9. Ab less than 9 wale kaun kaun se number hai? 1, 4, 2, 8 and 3. So favorable cases are 5 and total are 9. So which option is correct? C option is correct. Right? Chaliye next. Next is, two dice are thrown together what is the probability that sum of the numbers on the two faces, on the upper faces, sum of the numbers on the upper faces is multiple of 2. Sum of the faces, numbers on the faces, upper faces, they should be multiple of 4. 4 ka multiple. So, aap 1 wale se shiru ho jao. 1 1s are nahi, 1 2s are nahi, 1 3s are nahi, 1 4s are. Pehle mein se 1 4 aya. Theek hai? And then, second wale mein se hamesha ye multiple of 4. 2 1s are 2, nahi. 2 2s are 4, ye aa jayega. 2 3s are 6, nahi. 2 4s are 8, 2 5s are nahi. 2 6s are 12,
थ्री वाले में से थ्री वन जा नहीं, थ्री टू जा सिक्स नहीं, थ्री थ्री जा नाइन नहीं, थ्री फोर जा ट्वेल्व, ये भी फोर का मल्टीपल हुआ, थ्री फाइव जा नहीं, थ्री सिक्स जा एटीन, वो भी नहीं, थ्री वाले लाइन में से हमारे पास थ्री फोर ही आया, ठीक है। फोर वाले लाइन में से इसका उल्टा हो जाएगा, दिस इज फोर वन, ठीक है, फोर फाइव जा, हमें फोर वाली लाइन में तो सारे मल्टीपल होंगे फोर के, दे ऑल विल बी मल्टीपल ऑफ फोर, ठीक है। एंड इफ वी आर टॉकिंग अबाउट फाइव, फाइव वाली लाइन में फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फाइव फोर जा, ओनली फाइव फोर जा, और अगर हम सिक्स वाली लाइन की बात करें तो सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स थ्री जा नहीं, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स फाइव जा नहीं, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स। So these are the outcomes. When we multiply them, we get a multiple of four. हमने कहा था product should be the multiple of four. एक मिनट जी देखने दो. ओहो, sum of the number is multiple of four, not the product. मैंने कर दिया product के accordingly. Sum of the number should be multiple of four. दोबारा choose करते हैं. अगर product आएगा, then we will take the cases like this. Product of the faces should be multiple of four. But our question is Some of the numbers on the two dice, they should be multiple of four. तो उसे हिसाब से देखना पड़ेगा। One वाले में आ जाएगा one three, two वाले में two two, two five two six. Their sum is eight and four, which is multiple of four. Three वाले में three one four, three three नहीं, three four भी नहीं, three five eight, three six नहीं. Four वाले में four two नहीं, four three नहीं, four four. मल्टीपल ऑफ फोर, सम फोर फाइव भी नहीं, फोर सिक्स भी नहीं, फाइव वाले में फाइव थ्री, दिस इज अ मल्टीपल ऑफ, सम करेंगे तो फोर का मल्टीपल हो जाएगा, एंड फाइव फोर भी नहीं, फाइव फाइव भी नहीं, फाइव सिक्स भी नहीं, और सिक्स वाले में सिक्स सिक्स एंड सिक्स टू, सो वी आर हैविंग वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन केसेस आर देयर, नाइन फेवरेबल एंड टोटल थर्टी सिक्स, सो वन बाय फोर इज द करेक्ट आंसर। वैसे ना एक चीज बताऊं, इस तरह से चूज करने में शायद कभी कोई गलती हो भी जाए, बेटर भी होता है कि आप फटाफट से सैंपल स्पेस लिख के ऐड करते जाओ, आपको उसी टाइम पता चल जाएगा, वर्बली ऐड ऑरली ऐड करते जाओ और जो आपका फेवरेबल बन रहा है उसको राउंड करते जाओ, दैट कैन रिड्यूस द कॉम्प्लिकेशन ऑफ कैलकुलेशन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, Some of the probabilities of all the possible events of an experiment, some of the probabilities of all the possible events of an experiment is always equal to one. One के equal होता है, जितने भी events किसी experiment के possible है, आप उन सबकी अगर probability find करके उनका sum करोगे That will give you one. This is equal to one. Option A is correct one. Let us move towards the next. Next is cards are numbered. Next question, question number 15. Cards are numbered from 1 to 17. Cards are numbered from 1 to 17. Find the probability that The drawn card is divisible by 2 and 3 both. Find the probability that drawn card is divisible by 2 and 3. अब आपने जब जब तो एंड का क्वेश्चन आए, देन आपने जो नंबर चूज करना है उसमें दोनों के साथ रिलेशन वो बनना चाहिए जो हमें दिया हुआ है। He says divisible by both 2 and 3, यानी कि वो वाला नंबर जो 2 के साथ भी डिविजिबल है एंड 3 के साथ भी डिविजिबल है। तो यहाँ पे इन नंबर्स में से टोटल 17 नंबर्स में से सिर्फ दो ही ऐसे नंबर है जो कि 2 and 3 दोनों से डिविजिबल है, दैट आर 6 and 12, सो द फेवरेबल केसेस आर 2 एंड द टोटल आर 17, सो ए ऑप्शन विल गो विद ए ऑप्शन, राइट।
Now, one thing more you have to keep in mind that if the question is like multiple of 2 or 3, फिर आपने वो वाले सारे लेने हैं जिसमें एक क्वालिटी भी होए, यानी कि 2 का मल्टीपल हो या 3 का मल्टीपल हो, एक भी क्वालिटी होएगी तो वो आ जाएगा. स्टार्टिंग से चलें, 1 को नहीं लेंगे, 2 आ जाएगा क्योंकि वो 2 का मल्टीपल है, 3 का मल्टीपल है, 4 इधर, 5 गया, 6, 7 गया, 8, 9, 10, 11 गया, दिस इज 12, 13 गया, 14, दिस इज 15, एंड देन 16. These are the multi numbers which are having the qualities that whether either they are multiple of 2 or they are multiple of 3. So, ek bhi quality hogi, to we'll take up the number. Yes, Bhavna? Ma'am, both 2 and 3 ke case mein hum directly 6 ke multiples le sakte hain. Haan, multiple, actually, jab bada question aata na, aapko NCRT exampler mein hai 1 to 1, 500 mein. तब हम यही कहते हैं कि if you have to take the multiple of both 2 and 3, then go for the LCM. LCM of 2 and 3 ले लो, 6. उसके multiples ले लो. जब ज़्यादा बड़ी calculations हो, तो we do it like that. ठीक है? This is 2 or 3. तो ये आपके पास 3, 3, 6, 3, 9, 2, 11. 11 by 17. हाँ? Question में? इलेवन क्या? इलेवन बाय 17 आ रहा है हमारा. अच्छा ठीक है, वो पहला क्वेश्चन है, हम कर चुके हैं उसका 2/7 है. ये तो मैं जस्ट आई एम टेलिंग यू कि 2 और 3 आएगा तो हमने किस तरह से डील करना है. ठीक, चलिए. सो दिस इज ऑल अबाउट फ्रॉम प्रोबेबिलिटी. लेट अस स्टार्ट विद द लीनियर इक्वेशंस. Let us start linear equations. Question number first. First question. The pair of equations y is equal to 0 and y is equal to minus 7. The pair of equations y is equal to 0 and y is equal to minus 7 have one solutions. Two solutions, infinite many, and D, no solution. Yes, bete, see. When such kind of question is there, जहाँ पे आपको जो line है वो one variable में है, and you know these lines very well. From your previous knowledge, हमने 9th में किया हुआ है इसको, that y is equal to 0 is the equation of x-axis. ये x-axis हो गई. And y is equal to minus 7 is a line which is parallel to x-axis and lie below to it. Y वाली line हमेशा x-axis के parallel होती है. Accordingly we are writing, ठीक है? और x-axis तो है ही आपके पास x-axis. This is x-axis और y वाली line x-axis के parallel होगी. Y is equal to minus 7, it is parallel to x-axis. Now you see, if you see the graphical picture of these lines, they come out to be parallel lines. Parallel lines बन गई. So in case of parallel lines, what kind of solution we are having? No solution. So we'll go with option D, that is no solution. बच्चे, I'm not talking about solution of y equal to 0 and y equal to minus 7 individually. They are the two lines. Collectively, I'm asking the solution. Second, the pair of equations, x is equal to a and y is equal to b. The pair of equations x is equal to a and y is equal to b, they are parallel, they are intersecting at AB, and they are coincident. They are intersecting at B. So
सो लेट अस सी दैट व्हाट दे आर फॉर्मिंग. अगेन हमने x इज इक्वल टू ए एंड y इज इक्वल टू बी वाली लाइन की जो ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन है, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है, वी हैव डन दैट x इज इक्वल टू a, इट इज अ लाइन विच इज पैरेलल टू y एक्सिस. y एक्सिस के पैरेलल कितने डिस्टेंस पे? a यूनिट्स के डिस्टेंस पे. तो a यूनिट के डिस्टेंस पे ये लाइन आ गई x इज इक्वल टू a y एक्सिस के पैरेलल. ठीक है, एंड देन y is equal to b, y वाली लाइन किसके पैरेलल होती है? x एक्सिस के पैरेलल होती है. y is equal to b is line which is parallel to x axis at a distance of b unit. ये आया y is equal to b. अब ये तो पता चल रहा है इंटरसेक्टिंग है, बट दिस वी हैव टू डिसाइड वेदर दे आर इंटरसेक्टिंग एट ab पॉइंट और ba पॉइंट. सी दिस इज द डिस्टेंस अलोंग x एक्सिस, दिस बिकम x coordinate of the point, and this is y is equal to b at a distance. ये वाला distance है हमारे पास. ठीक है, distance along y axis, this will become y coordinate. So lines they are intersecting at the point AB. So x is equal to a, y is equal to b represent intersecting lines, and they are moreover they are intersecting at the point AB. Next. For what value of a for what value of k equations 3x minus y plus 8 equal to 0 and 6x minus ky equal to minus 16 represent coincident lines. One by two, minus one by two, two, minus two. Hanji Vineet, what is the condition for coincident lines? कोइंसिडेंट लाइंस के लिए क्या कंडीशन होती है? हाँ, कंडीशन क्या? पैरेलल नहीं होती. गुलाब जामुन क्या होता है? जो नमकीन नहीं होता, है ना? कोइंसिडेंट लाइंस क्या है? जो पैरेलल नहीं होती. कंडीशन क्या होती है कोइंसिडेंट लाइंस की? आप तीन दिन के बाद स्कूल आए और आपको कुछ याद नहीं है, और आफ्टर टू डेज यू आर गोइंग टू सिट इन एग्जाम. सी क्या होती है कंडीशन? दिलप्रीत यू टेल. आंसर नहीं मैं पूछ रही, मैं कंडीशन पूछ रही हूँ. वहां पे भी हमारा टारगेट यही होगा कि हमें आंसर पता चल जाए फटाफट से, और पता चलने नहीं है, अपने आप निकालने पड़ेंगे आंसर, बिकॉज देयर इज नो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग विद फ्रेंड्स. ए वन अपॉन ई टू, घर से निकल के भागते हुए यहाँ पे आए हैं केशव रिक्की, है ना? चलिए ए वन ओवर ए टू इज इक्वल टू बी वन, बैठ जाओ, बी वन अपॉन बी टू, सी वन अपॉन सी टू. तेरे से अभी मैं पूछती हूँ कहाँ गया था तू, डोंट वरी. ए वन ओवर ए टू इज, ये एक मिनट, जब भी कभी ऐसा क्वेश्चन आए ना कि लाइंस की रिप्रेजेंटेशन के अकॉर्डिंगली वैल्यू पूछी हो, फटाफट से ये अपने माइंड में लेके आओ कि कॉन्सिडेंट लाइन के केस में सोल्यूशन कैसे होते हैं. इनफाइनाइट मैनी, और इनफाइनाइट मैनी सोल्यूशन की क्या कंडीशन होती है? ये कंडीशन होती है, लगा लो बस, पहले दो पे लगा लो तो आपके पास k की वैल्यू आ जाती है. k is equal to 2, so this is the correct option, c option, we'll go with c option. No doubt Dilpreet, marks will be given for answer, not for the calculations, but you should know, because वहां पे किसी ने आपको direct answer नहीं बताने, और किसी ने भी, कोई भी किसी बच्चे को अलो नहीं करेगा कि क्लास में आंसर बोल दो. ठीक है, आपके पेपर स्कूल में ही होने हैं, सेंटर स्कूल में ही बनना है. स्कूल में बनेगा तो ज्यादा मुश्किल है, बाहर वाली टीचर तो फिर मान जाती है, कह देते मैम प्लीज पूछने दो, स्कूल की टीचर नहीं मानते, है ना? फिर कभी शायद कोई दयालु आ जाए, आई डोंट नो. चलिए बस, इफ द लाइंस
इफ द लाइंस बेटे बस आवाज बंद अब लाइंस 3x प्लस 2ky इज इक्वल टू 2 एंड 2x प्लस 5y इज इक्वल टू 1 आर पैरेलल देन व्हाट शुड बी द वैल्यू ऑफ k. आप बताओ लक्ष्य क्या होती है पैरेलल लाइंस की कंडीशन. A1 over A2 is equal to B1 over B2 is not equal to, हमें not equal वाले से कोई मतलब ही नहीं है क्योंकि हमें equal value of k निकालनी है, right? So A1 upon A2 equal to B1 upon B2. 15 over 2 over 2 is equal to k. So we'll go with B option, 15 by 4. 15 by 4 using the condition A1 over A2 is equal to B1 over B2 and solving it for K, you're getting it. Ye 5 udhar gaya, 2 niche aa gaya. Theek hai? Chaliye, next. The value of C for which the equations cx minus y is equal to 2 and 6x minus 2y is equal to 3. Cx minus y is equal to 2 and 6x minus 2y equal to 3 will have infinite many solutions. For what value of c? They will have infinite many solutions. The options are 3. -3, -12, and no value of C. यही चीजें कंफ्यूज करेंगी पेपर में आपको. आप ए बी सी में से कुछ लिख के आओगे पक्का. फॉर इनफाइनाइट मैनी सोल्यूशन, देखो जरा इनफाइनाइट मैनी सोल्यूशन का मतलब सारे कोफिशियंट्स का जो रिलेशन है वो मतलब आपस में इक्वल हो गया. दैट मीन्स A1 ओवर A2 इज इक्वल टू B1 ओवर B2 इज इक्वल टू C1 अपॉन C2. So this is C over 6, minus 1 over minus 2, minus 2 over minus 3. Get cancelled. So C की value आपने यहां से निकाली, 3 आई और फटाफट से ऑप्शन ए को टिक किया और कह दिया कि मेरे पूरे नंबर आ जाएंगे. बेटे मैंने आपको बताया हुआ है कि एक मिनट, इनफाइनाइट मैनी सोल्यूशन के केस में वट एवर वैल्यू यू आर गेटिंग इट शुड बी सेटिस्फाइड थ्रू आउट. अगर आप इसके साथ रिलेट करके इसकी वैल्यू निकालोगे तो सी की वैल्यू यहां से 4 आ रही है. कोई कॉमन वैल्यू नहीं है जो दोनों को सॉल्व करके आए. वी टेक द कॉमन वैल्यू टू बी द सॉल्यूशन, बट एज देयर इज नो कॉमन वैल्यू सॉल्विंग दिस यू आर गेटिंग सी इक्वल टू 3 एंड सॉल्विंग दिस यू आर गेटिंग सी इज इक्वल टू 4. नो कॉमन वैल्यू ऑफ सी फॉर विच दीज इक्वेशंस आर हैविंग इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशंस. सो वी आर गोइंग विद ऑप्शन डी दैट नो वैल्यू ऑफ सी. ऐसी चीजें आंसर ए आ रहा है तो इधर भी तो कुछ आ रहा है ना. पहले इन दोनों को किया फिर इन दोनों को किया. दोनों का कॉमन आंसर 3 और 4 में कुछ कॉमन है? दोनों इंटीजर्स हैं और दोनों नेचुरल नंबर है, यही कॉमन है ना. चलिए यस नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6. बच्चे आवाज नहीं. अ फ्रैक्शन बिकम्स 9/11 if 2 is added, 2 is added to both numerator as well as denominator, and if 3 is added to both numerator and denominator, then it becomes 5/6. What is the value of that fraction? अब ऐसे क्वेश्चंस को वहां पे सॉल्व करने नहीं बैठ जाना, रैंडमली चेक करो. हमने अगर 2 ऐड किया न्यूमिरेटर और डिनोमिनेटर में, इट बिकम्स 9/11. नो जी, ये तो 11/9 बन रहा है. पहला ऑप्शन नहीं हो सकता. दूसरा ऑप्शन, 2 ऐड किया 9/11,
एंड इफ यू एड 3 इट विल बिकम 5/6. फटाफट से इसको एड किया हुआ एड करके देख लो, सब्ट्रैक्ट किया हुआ सब्ट्रैक्ट करके देख लो. नो नीड टू फॉर्म द इक्वेशंस, इक्वेशंस बनाने की जरूरत नहीं है, रैंडमली एड करते जाओ. इन द फ्रिक्शन ऑफ सेकंड यू विल गेट टू नो दैट व्हाट शुड बी द करेक्ट आंसर फॉर दिस. सो द करेक्ट आंसर वी आर गोइंग विद ऑप्शन बी, दैट इज 7/9. चलिए नेक्स्ट. हमारे पास एक कल का दिन रह गया ना, चलो होप सो कि एक चैप्टर हम और कर दें, बाकी दो चैप्टर रह जाएंगे. आई विल पुट द एमसीक्यूज इन ग्रुप, अपने आप सॉल्व करना. कर लिया रिवीजन हमने सारा तो. इफ ए पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन इज कंसिस्टेंट, if a pair of linear equation is consistent, then the lines formed by them parallel, always coincident, c intersecting, always intersecting, d symmetric, you will tell. Consistent solution के केस में lines हमेशा parallel होंगी, हमेशा coincident होंगी, हमेशा intersecting होंगी, या फिर sometimes intersecting और another time coincident. Which option? D option. Why so? See? B for ball. Always intersecting. Raghav, would you agree with him? कंसिस्टेंट सॉल्यूशन में हमेशा डी ऑप्शन के साथ जाएंगे हम, बिकॉज कंसिस्टेंट मींस सॉल्यूशन इज एग्जिस्टिंग एंड सॉल्यूशन एग्जिस्टिंग इन टू केसेस, यूनिक सॉल्यूशन एंड इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन. देखो ये भी कंफ्यूज करेगा आपको. और यूनिक सॉल्यूशन के केस में लाइंस कैसी होती हैं? इंटरसेक्टिंग. इनफाइनाइट मेनी सॉल्यूशंस में लाइंस कैसी होती हैं? कोइंसिडेंट. सो intersecting or coincident, this is our correct option. Come to room number 12, I will be sitting here. You can sit there. Next. Bete awaaz nahi. A pair of linear equation which have unique solution x is equal to 2 and y is equal to minus 3, which have unique solution x is equal to 2 and y is equal to minus 3, x plus y is equal to 1, 2x minus 3y equal to minus 5, 2x plus 5y is equal to minus 11, 4x plus 10y is equal to minus 22, 2x plus 2x minus y is equal to 1, 3x plus 2y equal to 0, 4x minus 4y minus 14, and अब देखो, अब इसको करने का तरीका क्या है? सीधा वैल्यूज डालो, कुछ करने की जरूरत नहीं. वहां पे सारी इक्वेशंस को सॉल्व करने नहीं बैठ जाना, जस्ट जो आपके सॉल्यूशंस हैं x is equal to 2, y is equal to 3, उनको रिप्लेस करो. जिन एक मिनट, जहां पे रिप्लेस करके आपके पास लेफ्ट हैंड साइड राइट हैंड साइड के इक्वल आ जाती है, विल गो विद दैट ऑप्शन. सी, अगर मैं फर्स्ट में पुट करूं, दिस विल बी 2 माइनस 3 माइनस 1, जबकि यहाँ 1 है, पहला तो ऑप्शन निकल गया. सेकंड में रिप्लेस करूं x को 2, दिस 4 माइनस 15, 4 माइनस 15 माइनस 11, सेटिस्फाइड बाय दिस लाइन. चेक हियर, 4 2 जा 8, 10 इनटू माइनस 3 माइनस 30, 8 माइनस 30 माइनस 22. सो दिस सॉल्यूशन इट सेटिस्फाई द पेयर ऑफ इक्वेशन व्हिच आर गिवन बाय द ऑप्शन बी, सो वी आर गोइंग विद ऑप्शन बी. वहां पे निकालना नहीं है सॉल्यूशन, चेक करके देखना. नेक्स्ट,
एरिया ऑफ द ट्राइंगल फॉर्म्ड बाय, ये अब जितना मेरे से यहाँ पे देखते हैं करके, नहीं तो खुद करना ग्राफ पे. एरिया ऑफ ट्राइंगल फॉर्म बाय द लाइन y इज इक्वल टू x, x इज इक्वल टू 6 एंड y इज इक्वल टू 0 इज 12 स्क्वायर यूनिट्स, 18 स्क्वायर यूनिट्स, 28 स्क्वायर यूनिट्स, देन 32 स्क्वायर. रफली सा मैं ड्रॉ करके देखती हूँ इसको. x इज इक्वल टू 6 का हमें पता ही है, x इज इक्वल टू 6 इज अ लाइन व्हिच इज पैरेलल टू y एक्सिस एट अ डिस्टेंस ऑफ 6 यूनिट. y एक्सिस के पैरेलल होती है x वाली लाइन 6 यूनिट के डिस्टेंस पे, दिस डिस्टेंस इज 6 एंड y एक्सिस y इक्वल टू 0 इज द इक्वेशन ऑफ x एक्सिस. दो लाइनें तो हमारे पास आ गई. तीसरी y इज इक्वल टू x साइड विल ऑलवेज पासिंग थ्रू ओरिजिन, हमेशा ओरिजिन में से पास करेगी, इस तरह से जाएगी लाइन. ठीक है, अब हमें बस चाहिए एक तो ये बेस और एक ये हाइट. बेस हमारा 6 आ रहा है, हाइट भी x, यहाँ पे आप काउंट करोगे, आप डिब्बे काउंट करोगे 6 आ जाएगी, तो आपके पास आंसर आया 18 स्क्वायर. सी व्हाट आई डिड, फर्स्ट ऑफ ऑल x इज इक्वल टू 6 इज अ लाइन व्हिच इज पैरेलल टू y एक्सिस एट अ डिस्टेंस ऑफ 6 यूनिट, ये 6 हो गया. And y is equal to 0 is equation of x axis. And y is equal to x is a line which passing through the origin. So we are drawing the line y is equal to x which passes through the origin. अगर आपको नहीं पता तो आप इसको put करके values डाल के table बना के draw करो इस line के graph को. ठीक है, so when you will draw the graph it will meet this line at a certain point and you need to find the area formed by x axis. This line and this line, this is a triangle. Base is 6. These are to be counted and they come out to be 6. Half into base into height. The answer is 18. We'll go with B option. Next question number 10. Sum of the digits of a two-digit number. Chalo, we'll continue tomorrow.